सो हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ आज उदयपुर में। और उदयपुर में मैं घूमते घूमते शाम को सोचा कि आज हम बोट राइड करते हैं। तो हम बोट राइड के लिए गए। काफ़ी जगह 500 टिकट थी, काफ़ी जगह 400 टिकट थी, बट ये सबसे चीपेस्ट बोट राइड है। बोटिंग का सबसे अच्छा टाइम है इवनिंग का। बहुत ही अच्छा व्यू आता है, अच्छी अच्छी हवा चल रही होती है, बड़ी मीठी मीठी ठंडी ठंडी। और उसके बाद जो व्यू आता है यार, ऑसम आता है व्यू तो। और हमें मतलब बोट में 20 to 25 मिनट इन्होंने राइड कराई थी। जो टिकट प्राइस था 160, उसके अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छा लगा हमें, क्योंकि हर जगह 500 400 ऐसी टिकट थी। अगर आप जग मंदिर भी जाएंगे तो वहाँ भी ऐसी ही टिकट है। तो अच्छा लगा व्लॉग तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। थैंक यू सो मच।